ये देखो मैंने स्नैक को कैच कर लिया है और ये है रेड स्नैक एल्बिनो, काफी हेल्दी है। अपने बिलासपुर में इसको अपनी टीम ने सबसे ज्यादा मैक्सिमम 11 फीट तक का रेस्क्यू किया हुआ है। ये अपने यहाँ का सबसे फ्रेंडली और सबसे सुंदर सांप है। जाने को तैयार ही नहीं हो रहा है। जमीन में रखती तरह तो उसको मिल जाएगा। चल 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 उतर जा। थैंक यू सो मच गाइस। छोड़ो नीचे, छोड़ो छोड़ दो, नीचे छोड़ दो, छोड़ो नीचे। गिर गया।